जी अस्सलाम वालेकुम, मैं अफराज मलिक। आज का जो हमारा शक्कर मरग का और नंदन सर का ट्रैक था, उसके बीच शाम के 4:30 बज रहे हैं और पहुंचे हम नंदन सर। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा ये ड्रीम था जो आज वो पूरा हो गया। लेक्स एक्सप्लोर किए हैं जो कि नंदन सर है। बहुत बड़ी लेक है ये, तो चारों साइड इतनी बड़ी पहाड़ियाँ हैं, इन चट्टानों के बीच में ये पानी गिरा हुआ। मेरे अल्लाह की शान, मेरे अल्लाह की कुदरत है, ये सबसे बड़ी चीज़ है। तो इसका ये ब्लू पानी आप देख सकते हैं, कितना खूबसूरत नज़ारा है। प्लान बनाया था 1-2 साल पहले कि मैं 7 लेक का ट्रैक करूंगा। अब हम आए हैं नंदन सर के दूसरे किनारे पे। मैंने ये सुना था कि अक्सर हमारे बुज़ुर्ग कहते थे कि एक किनारे से दूसरे किनारे तक 15-20 मिनट लगते हैं। तो वाकई में आज मैंने टाइमर लगा के उस किनारे से इस किनारे तक आया हूँ, तो वाकई हमें 18 मिनट या 20 मिनट लगे। दिखने में तो बिल्कुल छोटी लगती है, लेकिन ये बहुत बड़ी लेक है। तो मेरा ये व्लॉग होगा फेसबुक पेज, मेरे यूट्यूब पे भी आप फुल व्लॉग दरहाल से लेकर नंदन सर तक आप ये व्लॉग को देख सकते हैं। शुक्रिया बहुत बहुत।